نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسالونك عن المحيض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فاذا تطهرن فاتوهن من حيث امركم الله ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا, اب اس کے بعد سورہ بقرہ میں نہایت تفصیل کے ساتھ عائلی قوانین بیان ہو رہے ہیں. میں غلطی سے تین رکوع کہہ بیٹھا تھا, یہ چار رکوع ہیں, 28واں 29واں 30واں 31واں, چار رکوع مسلسل. ایک مسئلہ یہ نوٹ کر لیجئے کہ بار بار لفظ آیا یسألونک, یہاں بھی آج شروع ہو رہا ہے. وہ یسألونک عن المحیض, اے نبی لوگ آپ سے پوچھ رہے ہیں حیض کے بارے میں, ایام ماہواری کا معاملہ جو عورتوں کا ہوتا ہے اس کے کیا احکام ہیں. تو یہ بات سمجھنے کی ہے کہ جب جو مکی دور تھا اس میں جو ایمان کی جد و جہد ہوئی اور لوگوں کے دلوں میں ایمان کو راسخ کیا گیا, اس کے نتیجے میں از خود ان کی تباہی میں سوالات پیدا ہونے شروع ہو گئے. آگے تفصیلی چیزیں کہ یہ چیز صحیح ہے غلط ہے, اللہ کے نزدیک اس کا کیا حکم ہے. یہی وجہ ہے کہ ان تمام احکام میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یسألونک عن الخمر والمیسر, دغدغا ان کے اندر پیدا ہو چکا ہے, اس لیے کہ فطرت پاک ہو چکی ہے, اندر سے تزکیہ ہو چکا ہے. خود ان کے اندر سے وہ شکوک و شبہات ابھر رہے ہیں کہ غالباً یہ شراب کا معاملہ تو درست نہیں ہوگا, غالباً یہ جوئے کی صورت جو ہے یہ تو درست نہیں ہے. اس طرح وہ مسلسل سوال کرتے جا رہے ہیں اور ان کا جواب ہے کہ جو آ رہا ہے. اور یہی در حقیقت اصل ترتیب ہے, پہلے لوگوں کے اندر ایمان پیدا کیا جائے. ہم اس کی فکر نہیں کرتے, ٹیکن فار گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ جب یہ مسلمان ہے تو ایمان تو اس میں ہے, اب سارا واس جھاڑنا شروع کر دیتے ہیں عمل کا, جبکہ حقیقت کے اعتبار سے ایمان نہیں ہے. وہ جو بھی کچھ ہمارے پاس ہے وہ ایک ریشیل کریڈ ہے, ایک نسلی عقیدہ ہے, متوارث عقیدہ ہے, والدین سے آیا ہوا ڈاگما ہے. اس کا ہمارے فکر سے, ہماری سوچ سے, ہمارے ذہن کے اندر اس کی کوئی گہری جڑیں موجود نہیں ہیں. لہذا اصل کرنے کا کام یہ ہے کہ لوگوں کے اندر پہلے ایمان پیدا کیا جائے, اور جب یہ ایمان پیدا ہوگا تو خود بخود ان کے اندر سے اپنی اصلاح کا جذبہ ابھرے گا, اور پھر وہ خود جاننا چاہیں گے کہ کیا حق ہے اور کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے. اور جیسے جیسے بات سامنے آئے گی گویا کہ وہ پہلے سے تیار ہوں گے کہ اس پر عمل شروع کر دیں. یہ جو چار رکوع ہیں ان میں جیسا کہ آپ نے دیکھا ایام ماہواری کے ضمن میں سوال پیدا ہوا, اس کا جواب ہے. پھر طلاق, اور طلاق کی تین قسمیں, طلاق رجعی جس کے دوران شوہر جو ہے رجوع کر سکتا ہے, طلاق بائن جبکہ علیحدگی ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اگرچہ نکاح ثانی دوبارہ نکاح کرنے کی گنجائش ہوتی ہے, اور تیسری اور سخت ترین اور مغلظ ترین طلاق ہے طلاق مغلظ, اور وہ ہے کہ جس کے بعد جب تک کہ اس عورت کا نکاح کسی اور مرد سے نہ ہو, اور پھر وہ مرد بھی کسی وجہ سے از خود, یہ نہیں کہ پہلے سے کوئی اس کا معاہدہ ہو. یہ چیز تو اس پر تو حضور نے لعنت فرمائی ہے, یہ حلالہ کرانے والا حلالہ کرنے والا دونوں پر لعنت ہے. وہ تو یہ کہ نارمل ڈیو کورس آف ٹائم اگر ایسا ہو جاتا ہے کہ اس عورت کا دوسرے شوہر سے بھی نباہ نہیں ہوتا, اور پھر کہیں وہ سمجھتی ہے کہ اس سے تو وہ پہلے شوہر ہی کی طرف میں رجوع کر لوں, تو وہ اگر رجوع کرنا چاہے تو رجوع کر سکتے ہیں, لیکن یہ کہ اس کے بغیر نہیں. اب یہ طلاق کے احکام جو ہے یہ بہت تفصیلی ہے, اس وقت میں ان کا ترجمہ نہیں کر سکتا. پھر طلاق کی ایک دوسری شکل ہے جو عورت کی طرف سے ہو سکتی ہے, جس کا نام خلع ہے, خلع کے احکام بھی یہاں بیان ہوئے ہیں. پھر رضاعت کا معاملہ ہے کہ طلاق ہو گئی ہے یا کسی کی بیوی فوت ہو گئی ہے تو بچے کو دودھ پلانے کا معاملہ کیا ہوگا. اسی طرح بیوہ کی عدت کا معاملہ ہے, ایک تو ہے طلاق کی عدت, طلاق کے بعد کتنا عرصے ایک عورت جو ہے نکاح ثانی نہیں کر سکتی, ایک ہے بیوہ فوت ہو گیا ہے شوہر تو کتنے عرصے تک اسے انتظار کرنا ہوگا اور اس کے بعد ہی وہ نکاح ثانی کر سکے گی. یہ تمام احکام جو آئے ہیں یہ تو بڑی تفصیل کے ساتھ اس میں بیان ہوئے ہیں, لیکن اس میں جو چیزیں نوٹ کرنے کی ہیں بہت اہم وہ یہ ہے کہ ایک تو بار بار آپ دیکھیں گے ہر حکم کے بعد وتق اللہ, یعنی یہ کہ یہ قوانین بے معنی ہو جاتے ہیں اگر دل میں تقویٰ نہ ہو. قانون بہتر سے بہتر ہو, اعلیٰ سے اعلیٰ ہو, اس کو بازیچہ اطفال بنا لیا جائے گا,
उसमें मीन मेख निकाल ली जाएगी, उसको बाईपास करने के लिए हीले तलाश कर लिए जाएंगे। तो कानून पर भी जब तक के तकवा के साथ, जिम्मेदारी के साथ, चाहे वो कानून इस्लाम ही का है, शरीयत इस्लामी है, लेकिन उसकी भी बरकात का जहूर तब होगा जबकि लोगों के दिलों के अंदर तकवा, खौफ खुदा, आखरत की जवाबदेही का एहसास मौजूद हो। तो तकरार जो है तकवा की आपको मिलेगी कि खाली कानून से बात नहीं बनती जब तक कि अल्लाह का खौफ और मुहासबा उखरवी का खौफ मौजूद न हो। दूसरी बात इसमें यह आई है कि इस तकवा को बरकरार रखने के लिए जाहिर बात है कि अहम तरीन शहर, जैसा कि हम देख चुके हैं आज का हमारा जो सबक था शुरू ही इससे हुआ था, वस्तईनू बिस्सब्र वस्सला, तो वही मामला यहां भी आया है। नमाज के लिए हाफिज़ू अलस्सलावात वस्सलातिल वुस्ता, नमाजों की पूरी पूरी मुहाफ़ज़त करो, और खास तौर पर सलात वुस्ता असर की नमाज, ये गोया के दरमियानी नमाज है, इसके फौत होने का ज्यादा अंदेशा रहता है। दोपहर के करीने में तवालत हो गई और असर की जमात जाती नहीं। वकूमू लिल्लाह क़ानितीन, और खड़े रहा करो अल्लाह के सामने फरमा बरदाराना अंदाज में। फ़इन ख़िफ़्तुम फ़रिजालन व रुकबाना, और अगर कहीं खौफ की कैफियत, तो ये सलातुल खौफ का मामला है, तो फिर यह है कि चलते हुए भी अगर आप घोड़े पर सवार हैं, चल रहे हैं, तभी नमाज उस बजाय इसके कि उतरे और नमाज अदा करें, घोड़े की पीठ पर नमाज अदा कर ले, और चाहे ये कि आप ऊंट के ऊपर सवार हैं तब भी आप कर सकते हैं, प्यादा चल रहे हैं, चलते चलते नमाज अदा कर सकते हैं। फैजा अमिन तुम फसकोल्लाह कमा अल्लाम तकून, जब अमन की कैफियत मैसर हो जाए तो अब नमाज उस तरह अदा करो जैसे कि अल्लाह ने तुम्हें सिखाई है जो तुम नहीं जानते थे। यहां नुकता जो है समझने का यह है कि अल्लाह ने नमाज कुरान में कहां सिखाई है, कहां बताया है कि फजर की दो रकतें हैं, मगरिब की तीन रकतें हैं, कहां बताया है कि हर रकत में पहले क्याम है, फिर रुकू है, फिर कयाम है, फिर सुजूद है, फिर बैठना है, फिर सुजूद, ये नहीं बताया। तो अल्लाह जिसे कह रहा है कमा अल्लमकुम, अल्लाह ने तुम्हें सिखाया है, दर हकीकत वो तालीम और तलकीन है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए हुजूर ने फरमाया सल्लू कमा रहे तो मूनी उसल्ली, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे कि मुझे देखते हो कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं। और हुजूर को भी वो सिखाई है हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, दो मरतबा हजरत जिब्राईल ने हुजूर को दो दिन आकर नमाजें पढ़ाई पांचों, और उनमें यह कि एक दिन अव्वलीन वक्त के ऊपर, जब से के वक्त शुरू हो जाता है, जोहर का वक्त शुरू हो गया अव्वल वक्त पर, और दूसरे रोज आकर उसके आखिरी वक्त पर जबकि वक्त खत्म हो रहा था, ताकि मालूम हो जाए कि इनका औकात इन दोनों के माबैन है। तो ये अल्लाह की तालीम बजरिया जिब्राईल मोहम्मद रसूलुल्लाह को पहुंची और मोहम्मद रसूलुल्लाह के जरिए से हमें हासिल हुई। एक बहुत अहम जो फलसफा दीन के एतबार से हम आए थे वो है कि खवातीन के हुकूक का मसला जो है, आपको मालूम है कि ये मर्द और औरत के हुकूक का मामला जो है दुनिया में एक पेचीदा लायनल सा मसला है, और आज की दुनिया में इसको बहुत उछाला गया है। फेमिनिज्म की एक बहुत अजीम तहरीक है, मर्द और औरत की बिल्कुल मसावात, हर एतबार से बराबरी, इसका नारा यूरोप में लगा है, जिसने वहां के खानदानी निजाम को बर्बाद करके रख दिया है, पूरा माशरती ढांचा जो है टूट फूट का शिकार हो चुका है। लेकिन यह कि हमारे यहां अब वो नारा लग रहा है, और एक बीजिंग कॉन्फ्रेंस हुई, एक काहिरा कॉन्फ्रेंस हुई, ताकि एशिया में जहां ज्यादातर मुसलमान ममालिक हैं इनमें जो खानदानी निजाम अभी किसी दर्जे में इंटैक्ट है, इसको तबाह बर्बाद कर दिया जाए। ये सारी तहरीकें जो है दर हकीकत उसका जो रद्द है और सद्देबाब है, यह बयान किया गया वल्लहुन्ना मिस्लुल लजी अलैहिन्ना बिल मारूफ, औरतों के हुकूक भी वैसे ही हैं जैसे कि उनकी जिम्मेदारियां और फराइज हैं। ये लाम हर्फ जार और आला हर्फ जार, ये आता है अरबी जबान में, लाम हक के लिए और आला जिम्मेदारी के लिए, ये तुम पर जिम्मेदारी है, ये तुम पर जिम्मेदारी है, ये अलैकुम और ये तुम्हारा हक है, लकुम, जैसे फरमाया अल कुरान हुज्जतुन लका औ अलैका, ये कुरान या तुम्हारे हक में हुज्जत बनेगा और या तुम्हारे खिलाफ इस्तगासा लेकर खड़ा हो जाएगा कि अल्लाह ये बदबख्त मुझे पढ़ता था लेकिन मुझ पर अमल नहीं करता था, अल्लाह ये बदबख्त मानता था कि मैं तेरा कलाम हूं मुझे पढ़ता ही नहीं था, तो अल्लाह ताला के हां ये कुरान हमारे खिलाफ हुज्जत बनकर खड़ा हो जाएगा, और अगर हम इसकी पैरवी करें ये हमारे हक में शफात करेगा, जैसे मैंने पहले दिन आपको हदीस सुनाई थी। तो अल कुरान हुज्जतुन लका औ अलैक, लाम हक के लिए, अला यह है जिम्मेदारी के लिए। वलहुन्ना मिस्लुल लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, औरतों के हुकूक है उसी की तरह जैसे कि उनकी जिम्मेदारियां हैं। अल्लाह ताला ने इस दीन के अंदर मर्दों की जिम्मेदारियां अलहदा मुन की है, औरतों की जिम्मेदारियां अलहदा मुन की है, दोनों के दायरा कार अलहदा अलहदा जुदा गाना तौर पर मुतयन कर दिए हैं। फिर फितरत ने, जाहिर बात है
कि अगली नस्ल की पैदावार जो है, पैदाइश और फिर परवरिश, वो सारी तो औरत के जिम्मे है, मर्द का उसमें क्या हिस्सा है। लेकिन इस मौजूदा नस्ल में जो दिफा की जिम्मेदारियां हैं, माश की जिम्मेदारियां हैं, ये औरत पर नहीं डाली है, ये मर्द पर डाली है। तो जैसे तकसीम फराइज है उसी की मुनासबत से अल्लाह ने हुकूक का निजाम रखा है। वह लिर्रिजाल अलैहिन्ना दरजा, और मर्दों को औरतों पर एक दर्जा हासिल है फौकियत का। इसलिए कि आयली निजाम में अगर ये दोनों मर्द और बीवी, शौहर और बीवी, ये बिल्कुल बराबर हो जाए इख्तियारात के अंदर, तो घर का जो है आपको मालूम है कि वो चूल्हे ढीली हो जाएगी। किसी भी इदारे का के दो सरबराह नहीं हो सकते कि जो मसावी इख्तियारात रखने वाले हो। मैनेजिंग डायरेक्टर आपका एक होगा, आप 10 डायरेक्टर बना ले, 20 बना ले, कोई परवाह नहीं, मैनेजिंग डायरेक्टर एक हो, दो बनाएंगे तबाही आ जाएगी। तो खानदान एक इदारा है, इंस्टीट्यूशन है, ये हमारी जो समझिए कि माशरत तहजीब जो है, तमद्दुन है, उसकी इकाई जो है, उसका इब्तदाई यूनिट जो है वो एक खानदान है। इस खानदान के इदारे में नज्म को बरकरार रखने के लिए, इसके इस्तेहकाम के लिए लाजिम है कि एक को सरबराह बनाया जाए। तो फरमाया वज़िर रिजाल अलैहिन्न दरजा, मर्दों को उन पर एक दर्जा फौकियत का हासिल है। वल्लाहु अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह ताला बहुत बाइख्तियार है, जो चाहे हुक्म दे, जिस तरह चाह उसने तखलीक फरमाया, जो चाहे हुक्म दे, लेकिन उसके अहकाम जो है वो हिकमत पर मबनी है, वो हकीम भी है। अब इसके बाद आइए जो रुकू है 32 और 33। इन दो रुकूओं में तारीख बनी इसराइल का एक बहुत अहम वाकया बयान हुआ है, और यह वाकया असल में तमहीद है। अब मुसलमानों को आईना दिखाया जा रहा है, गजवाए बदर जो आने वाला है उसके लिए गोया के जेनन तैयार किया जा रहा है। बनी इसराइल के तारीख में भी एक जंग हुई थी, जिसको हम हमारी तारीख में जो गजवाए बदर का मकाम है, हम समझ सकते हैं कि वही हैसियत तारीख बनी इसराइल में तालूत और जालूत की जंग को हासिल है। इसका पसमंजर यह है कि यह आपके इल्म में होगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह की राह में जंग करने के लिए कौम से कहा तो कोरा जवाब दे दिया, फज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून, ये सूरह माईदा में आ जाएगा। नतीजा यह हुआ कि अल्लाह ताला ने ऊपर 40 बरस की एक सजा मुसन्नत कर दी, 40 बरस तक अब इसी सेरा में भटकते रहेंगे। इसी दौरान में हजरत मूसा का इंतकाल हो गया, हजरत हारून का भी हो गया। अब 40 बरसों के दौरान एक नई नस्ल पैदा हुई जो सेरा में पैदा हुई थी, जिसने गुलामी का दाग नहीं खाया था। ये जो गुलामी जो है ये लोगों की ज़हनियत को बदल देती है, हिम्मत को कुचल देती है, इज्जत नफ्स को खत्म कर देती है। तो चूंकि बनी इसराइल गुलाम रहे थे वहां, लिहाजा उनके अंदर वो हिम्मत नहीं थी, वो नस्ल जो गुलामी का दाग उठाए हुए थी वो खत्म हो गई। अब नई नस्ल सेहरा में पैदा हुई है, यहां पली बढ़ी है, सख्तियां झेली हैं उसने, फितरत के मकासद की करता है निगहबानी, या बंदे सेहराई या मर्दे कोहिस्तानी, यार मुशक्कत झेलनी पड़ती हो लोगों को। तो फिर हजरत यूशा इब्न नून जो खलीफा थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के और नबी भी थे, तो उनकी सरकर्दगी में उन्होंने जंग की और फिलिस्तीन को फतह कर लिया। अल्लाह ताला ने फिलिस्तीन उन्हें अता कर दिया, लेकिन एक गलती यह की कि 12 कबीलों ने 12 हुकूमतें बना ली, जैसे तवायफुल मुलूक की हिंदुस्तान में हो गई थी, जबकि मुगल अंपायर जो है कमजोर हुई तो अब हर जगह पर ये नवाब और ये राजे बैठे हुए हैं, उनकी अपनी अपनी हुकूमतें हैं, आपस में लड़ते भिड़ते भी थे, और दुश्मनों को मौका मिल जाता था, कभी इसके खिलाफ उसकी मदद की, कभी उसके खिलाफ इसकी मदद की। होते होते तकरीबन 300 बरस में सूरत हाल यह हो गई कि फिलिस्तीन इनके हाथ से निकल गया, अशूरियों के अमालका के हाथ में आ गया, इन्हें इनके घरों से निकाल दिया गया, इनके बच्चों को गुलाम बना लिया गया, ये कसमपुरसी की आलम जब इन पर हो गया है। तो फिर जो वक्त के नबी थे हजरत समूएल अलैहिस्सलाम, उनसे इन्होंने कहा कि हमारे लिए एक सिपह सालार मुकर्रर कीजिए ताकि हम कताल करें अल्लाह की राह में, अब हूद के लिए हम तैयार हैं। उन्होंने हजरत तालूत को इसके लिए नामजद किया। उन्होंने एतराज भी किया कि तालूत के पास तो दौलत तो है नहीं, नहीं वो सरदार है तो कैसे इसको हक पहुंच जाएगा। कि अल्लाह, उन्होंने फरमा अल्लाह ने उसी को नामजद किया है, उसे जिस्मानी कुव्वत ज्यादा दी है और उसको इल्म ज्यादा दिया है। बहरहाल अब ये तालूत जो है फिर वो अपने तमाम बनी इसराइल को जमा करके जंग के लिए जालूत गोलियात जो मशहूर है बाइबल की स्टोरीज में और गालिबन इस्लाम से पिक्चर भी है कोई, तो उसके बाद जो जंग हुई है उस जंग को समझिए कि वो गजवाए बदर का रेप्लिका है। इसलिए कि उसमें अल्लाह ने जब फतह दे दी हजरत तालूत को और जालूत जो बहुत बड़ा पहलवान था उसे कत्ल किया हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, जो गलरिए थे इत्तेफाकन आ गए थे जंग में, वो कुछ सिपाही नहीं थे, बाकायदा फौजी भी नहीं थे, लेकिन उन्होंने वो अपने वो जिसको
क्या कहते हैं गोपिया, उस गोपिया से पत्थर रखकर जो फेंका है तो वो उसका जो आंख का सुराख था उसके जरा बख्तर में उसमें से होकर दिमाग में घुस गया और वो कत्ल हो गया। इससे हजरत दाऊद जो है वो मंजर आम पर आए। तो 16 बरस की हुकूमत है हजरत तालूत की, 40 बरस की हुकूमत है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की, फिर 40 बरस की हुकूमत है हजरत सुलेमान उनके साहबजादे की। ये तीन हुकूमतें गोया के हमारे यहां खुलफाए सलासा हजरत अबू बकर, हजरत उमर और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हुम, इनकी हुकूमत के मुसावी है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में। उस वक्त भी चूंकि तादाद कम थी जो भी ये तालूत के साथ निकले थे, लिहाजा वो घबरा भी रहे थे मुकाबले से। तो उस वक्त भी जो उनसे बातें कही गई हैं उनमें से ये बातें जो नोट करने की हैं वो ये हैं कि उन वक्त उनको कहा गया, कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बेइज़्निल्लाह वल्लाहु मअस्साबिरीन, कितनी ही ऐसे मौके हुए हैं कि छोटी जमीयत गालिब आ गई है बड़ी कसीर जमीयत के ऊपर अल्लाह के इज़्न से, लिहाजा डरो नहीं। अगरचे जालूत जो है वो बहुत ताकतवर है, बड़ा पहलवान है, वो मुबारजत करता रहा और कोई निकला नहीं मैदान में। वो तो हजरत दाऊद इत्तेफाकन आ गए, उन्होंने कहा कि इस शैतान नामख्तूम, ये सबसे बड़ी गाली थी बनी इसराइल के नजदीक। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो फितरत की जो सुन्नतें हैं उनमें से खतना भी है, तो बनी इसराइल में खतना चलता था और ये जो कौमें थी ये गैर मख्तूम थी, इनके यहां खतना था नहीं, तो इस नामख्तूम को मैं कहफरे किरदार को पहुंचाऊंगा। तो उन्होंने अपने गोपिये से उसे हलाक किया। बहरहाल इसके नतीजे में फिर हुकूमत कायम हुई और साथ ही फिर एक दुआ जो उन्होंने की थी उस वक्त वो यहां बयान कर दी गई जब मुकाबले का वक्त आया। कालू रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन, उन्होंने कहा परवरदिगार अब हम पर सब्र उढ़ेल दे, यानी ढेरों सब्र हम पर डाल दे, जैसे उढ़ेल देते बर्तन से किसी शय को, उस तरीके से परवरदिगार हम पर सब्र उढ़ेल दे। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन वसब्बित अक़दामना, और हमारे कदमों को मजबूती के साथ जमा दे। वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन, और हमारी मदद फरमा इन काफिरों की कौम के मुकाबले में। ये गोया के तलकीन हो रही है कि एक मुसलमानों अब यही मरहला तुम्हें पेश आने वाला है। ग़ज़वा बदर होगा, तुम 313 हो गए, मुकाबले में 1000 मुसल्ला हो गए, जबकि 313 तकरीबन नहते होंगे, वहां सिर्फ 2 घोड़े होंगे, उधर 100 घोड़ों का जो है वो उनकी कैवलरी मौजूद थी। लेकिन ये कि तुम अगर यही दुआ करते हुए अगर साबित कदमी का मामला करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें फतह अता करेगा। तो इन दो रुकुओं में ये पूरी दास्तान आई है और इसमें फिर हजरत दाऊद जो है चूंकि मंजर आम पर आए हैं, वह कतल दाऊद जालूता व आताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमत व अल्लमहु बिमा यशा, और कत्ल कर दिया दाऊद ने जालूत को और अल्लाह ने उन्हें मुल्क भी अता फरमाया, हुकूमत अता फरमाई, हिकमत अता फरमाई और उसे बहुत सी वो चीज़ें सिखाई जो अल्लाह ने चाही। वलौला दफुल्लाहिल्ला सबादहुम बिबाज़िन, अगर अल्लाह इसी तरीके से कुछ लोगों को दूसरे लोगों के जरिए से हलाक न करता रहता, लफजतुल्लाह जमीन के अंदर फसाद ही फसाद हो जाता। अल्लाह की हिकमत में यह है कि एक कौम एक तहजीब जब यूं के उसके अंदर फसाद पैदा हो जाता है तो अल्लाह उस कौम को और उस तहजीब को नसीब मनसिया कर देता है, किसी को जरिया बना देता है उसको मिटाने का और खत्म करने का। उसके बाद फरमाया तिल कर रसूल फ़ज़लना बाज़हुम अला बाज़, ये रसूल है जो हमने भेजे और इनमें से बास को बास पर हमने फजीलत दी है। मिनहुम मन कल्लमल्लाह, इनमें वो भी है जिनसे अल्लाह ने कलाम फरमाया। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की इम्तियाजी शान है, बराह रास्त मुखातबा इलाही। वरफा आबादहुम दरजात, और दूसरों के बाद दूसरे एतबार से दर्जे ऊंचे कर दिए। वाकैना ईसा इब्न मरियम अल-बय्यिनात वअय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदस, और ईसा अलैहिस्सलाम को हमने बड़े अजीम मौजज़े निशानी अता की और उनकी तारीफ की रूह कुदस के साथ। ये है तस्करा के जो साबिका उम्मत की तारीख के एक वाक़े के हवाले से अब पेश आने वाला वाक़या जो मुसलमानों को था उसके लिए हिदायत दी जा रही है। इसके बाद अब आता है 34वां रुकू। ये कुरान मजीद में और इस खास तौर पर सूरह बकरा में गोया के इंतहाई अहम रुकू है, 4 आयात पर मुश्तमिल है। पहली आयत में तो इन्फाक का बहुत जोरदार हुक्म है, अल्लाह की राह में खर्च करो। या अय्युह अल्लज़ीना आमनू अन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला बैउन फीहि वला खुल्लतुन वला शफा वल काफिरून हुमुल ज़ालिमून। ए अल्लाह पर ईमान रखने के दावेदारों, खर्च करो, लगा दो, खपा दो अल्लाह की राह में वो सब कुछ, उस सब में से जो हमने तुम्हें अता किया है, इससे पहले पहले के वो दिन आ जाए
जिसमें न कोई खरीदो फरोख्त हो सकेगी, कोई कारोबार, न कोई आपस की दोस्ती और मोहब्बत काम आएगी, वला शफा, न कोई शफात मुफीद होगी। ये तीसरा मकाम है इस सूरत में जिसमें शफात का कैटेगोरिकल डिनायल है, कैटेगोरिकल निगेशन ऑफ शफात इंटरसेशन। हम दो मरतबा पढ़ चुके हैं, छठे रुकू के शुरू में दूसरी आयत, फिर पंद्रह रुकू की दूसरी आयत भी इसी मजमून की थी। अब यह भी आयत आ गई, अगरचे अगली आयत में जो आयतुल कुर्सी है कुरान मजीद की अजीम तरीन आयत, हुजूर ने इसे सैयदतु आयात कुरान कहा। आयतुल कुर्सी तमाम आयात कुरानी की सरदार है, उसमें शफात बेइज़्निल्लाह एक एक्सेप्शन आई है, अल्लाह की इजाजत से अल्लाह जिसके लिए चाहेगा शफात की इजाजत दे देगा, लेकिन बगैर इज़्निल्लाह कोई अपने इख्तियार पर अपनी वजाहत की बुनियाद पर अपने मर्तबा मकाम की बुनियाद पर शफात कर सके उसकी कैटेगोरिकल डिनायल है, कैटेगोरिकल निगेशन है, उस तरह की शफात का इंकार मुतलक। अलबत्ता यह कि अल्लाह की मर्जी, अल्लाह जिसे चाहे और जिसको इशारा करे कि हां तुम कह सकते हो कुछ, तो वह अल्लाह की मर्जी से अल्लाह के इज़्ज़त से कुछ कह सके, ये ठीक है, वो आ जाएगा। इसके बाद जैसा कि मैंने अर्ज किया आयतुल कुर्सी आ गई है जिसको कि सैयदतु आयातुल कुरान कहा गया है, तमाम आयात की सरदार है और ये अजीम तरीन आयत है। ये आयत जो है इसका तर्जुमा हमें करना चाहिए नस ब नस, तौहीद खुदाबंदी का बहुत बड़ा खजाना है, तौहीद खुदाबंदी का एक छोटा सा लेकिन बहुत जामे खजाना सूरत इखलास है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। और दूसरा ये खजाना जो उससे जरा निस्बतन बड़ा है लेकिन है एक आयत, वो तीन चार आयतें हैं, उससे तीन गुना ये एक आयत है, इसमें कम से कम दस जुमले मौजूद हैं, लेकिन ये कि ये तौहीद खुदाबंदी का ये भी बहुत अजीम जो है खजाना है। वहां तौहीद जाती का मामला ज्यादा नुमाया है, यहां तौहीद सिफाती का मामला ज्यादा नुमाया है। अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह वो हस्ती है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं, कोई माबूद नहीं। अल हय्युल कय्यूम, वो जिंदा और जावेद हस्ती है, हमेशा हमेशा रहने वाली और बकिया सबको कायम रखने वाली, थामे रखने वाली, कुल वजूद उसके थामे से कायम है। ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, उसकी जिंदगी इतनी मुकम्मल है, हयात हयात खुदाबंदी को अपनी हयात पर कयास ना करो, तुम्हें तकान भी हो जाती है, तुम्हें नींद भी आती है, तुम्हें ऊब भी आती है, नहीं। ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, उसको न नींद लाहिक होती है न ऊब। लहू माफिस समावात व माफिल अर्द, उसी का है जो कुछ कहे आसमानों और जमीन में, मिल्कियत तामा सिर्फ अल्लाह की है, तुम्हारे पास अमानत है, मिल्कियत नहीं है। ई अमानत चंद रोजा निस्द मास्त, दर हकीकत मालिक हर शय खुदास्त। लहू माफिस समावात व माफिल अर्द, मन जल्लजी यशो इंदहु इल्ला बिइज़्नि, कौन है वो जो शफात कर सके उसके पास, हां मगर उसकी इजाजत से। कोई जाती वजाहत, जाती इक्तदार, जाती हैसियत, इसके हवाले से शफात कर सके कोई नहीं, इस कायनात में किसी ऐसी हस्ती का वजूद ही नहीं, हां उसकी इजाजत से। लेकिन जरा देखिए अंदाज, मन जल्लजी यशफा इंदहु, कौन है वो, है कौन, कौन हो सकता है जिसे यह हक हासिल हो, इल्ला बिइज़्निही, मगर उसकी इजाजत से। यालमु मा बैना यदीहिम व मा खल्फहुम, वो जानता है जो कुछ उनके सामने है और जो कुछ उनके पीछे है। दुनिया में आप कहीं किसी की सिफारिश करने जाते हैं तो आप कहते हैं कि असल मसला मैं जानता हूं, जो फैक्ट्स ऑन दी फाइल है उनसे मामला मुख्तलिफ है, मैं आपको बताता हूं मसला ये है। तो क्या अल्लाह को भी जाकर कोई ये कह सकता है कि आप नहीं जानते मैं जानता हूं? अल्लाह तो जानता है, हर शय को जानता है, हकीकत की बुनियाद पर जानता है। यालमु मा बैना अयदीहिम, अल्लाह तो जानता है जो कुछ उनके सामने है, वह मा खल्फहुम, और जो कुछ उनके पीछे है। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, और कोई भी अल्लाह के इल्म में से किसी शय का इहाता कर ही नहीं सकता सिवाय उसके जो खुद अल्लाह देना चाहे। अल्लाह ने फरिश्तों को जो इल्म दिया वो दे दिया, उससे आगे उनसे सवाल किया जरा इन चीजों के नाम बता दो और वो महरूम रह गए। अल्लाह आदम अस्माकुल्लाह, और जब उनसे कहा गया तो उन्होंने कहा कि सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना, आपने जो कुछ हमें बताया है, समझाया है, पढ़ाया है, वो हमें मालूम है लेकिन ये चीज मालूम नहीं।
इसी तरह तमाम मखलूकात, तमाम अंबिया, तमाम मलाइका, तमाम औलिया अल्लाह, उनका इल्म महदूद है और अल्लाह का अता करदा है, ला महदूद और जाती इल्म किसी का नहीं। लहू माफी समावत व माफिल मंजल्लजी यशौ इन्दहु इल्ला बिइज़्निही यालमु मा बैना यदीही व मा खल्फहू व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा वसिअ कुर्सीयुहु समावत वल अर्ज। उसका तख्त हुकूमत कुर्सी फैली हुई है, छाई हुई है आसमानों और जमीन पर। अब एक तो यह है कि कुर्सी को हम अपनी कुर्सियों पर कयास करें, हमारा जहन जो है उसके करीब आकर कुरान कलाम करता है, इससे मुराद यह है कि दर हकीकत उसका इख्तदार कुर्सी, वो इस्तेआरा है इख्तदार के लिए। कुर्सी के लिए जंग हो रही है क्या मतलब है, उस कुर्सी के लिए जंग नहीं हो रही होती, वो कुर्सी अलामत है इख्तदार की, तो तहसूल इख्तदार के लिए जंग हो रही है। तो अल्लाह का इख्तदार छाया हुआ है तमाम आसमानों और जमीन पर, वला यऊदुहू हिफ्ज़ुहुमा, और उसको नहीं थकाती उनकी मुहाफिजत, अल्लाह हिफाजत कर रहा है आसमानों की भी जमीन की, और इसमें कोई तकान उसे तारी नहीं होती। वला यऊदुहू हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम, इसमें नफी है असल में, तौरात में जो तहरीफ की गई वो ये थी कि ये जो है कुरान मजीद में आता है बार बार कि अल्लाह ने आसमान और जमीन छह दिनों में पैदा किए, तौरात में भी है, लेकिन वहां किसी ने इजाफा कर दिया सातवें दिन उसने आराम किया, जिसकी फिर नफी की गई सूरह काफ में, वलकद खलकना समावात वल्अर्द वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम वमा मस्सना बिल्लुगूब। यकीनन सही है कि हमने आसमानों और जमीन को और जो कुछ उनके माबैन है छह दिनों में बनाया, लेकिन हमें कोई थकान तारी नहीं हुई, अपने ऊपर कयास ना करो। ये इंसान जब अपने ऊपर अल्लाह को कयास करने लगता है तो ही शिर्क के अंदर मुबतला हो जाता है, तभी गुमराही में मुबतला होता है। तुम्हारी कुव्वतें, तुम्हारे जो भी ताकत है, तुम्हारा इल्म है, ये सब निहायत महदूद अताई चीजें हैं जो अल्लाह ने दे दी। जिंदगी मुस्तार है, लाई हयात आए कजा ले चली चले, अपनी खुशी से आए ना अपनी खुशी चले, ये जिंदगी मुस्तार है, उसकी अता करना है। हमारे पास अपना कुछ नहीं, मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तोय, हिंदी जबान का दोहा बड़ा उमदा है, तेरा तुझको सौंपते क्या लागत है मोय, जब सब कुछ है ही तेरा, मैं तेरी जनाब में पेश कर रहा हूं, तेरा तुझको सौंपते क्या लागत है मोय, इससे मेरा क्या नुकसान होता है, जब मेरा है ही नहीं, है ही तेरा, मैं सब कुछ तेरी राह में लगा रहा हूं। वह अलीयुल अज़ीम, वो बहुत बुलंद वाला है, बहुत अजमत वाला है। इसके बाद फिर एक अजीम आए थे, ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है। आज तक हमारी पूरी तारीख में किसी शख्स को जबरन मुसलमान नहीं बनाया गया, हां मुसलमान से जबरन अमल कराया जाएगा। अगर तुम मुसलमान हो नमाज पढ़नी पड़ेगी, नहीं पढ़ोगे जूते लगेंगे, कोड़े लगेंगे, जब तक कि तौबा नहीं करोगे कि हां अब नमाज की पाबंदी करूंगा। इस्लामी निजाम में इस्लामी कानून पर जबरन अमल कराया जाएगा, किससे, मुसलमान से। जब तुम दावा करते हो कि मैं अल्लाह को मानता हूं, रसूल को मानता हूं, कुरान को मानता हूं, तो उस पर अमल करो, लेकिन किसी गैर मुस्लिम को जबरन मुसलमान नहीं बनाया जाएगा। ला इकराह फिद दीन, कोई जबर नहीं है दीन में। कद तबय्यन, इसको भी आजकल के आजाद ख्याल लोग जो हैं वो इसको इस गलत मानी में लेते हैं कि दीन के अहकाम के अंदर भी कोई जबर नहीं है। दीन के अहकाम में जबर है, तुमने माना है तो अब अमल करो, तुम्हें उसके तकाजे पूरे करने होंगे, या सीधे सीधे बाहर निकल जाओ। ला इकराह फिद दीन का तबय्यन रुश्द मिन अल-गाय, कामयाबी वाजे हो चुकी है, सआदत का रास्ता मुमय्यज हो चुका है कजी से, गुमराही से। फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह, तो जो कोई कुफर करे तागूत का और ईमान लाए अल्लाह पर, यह बहुत अहम है। कुफर बित्तागूत मुकद्दम है, फिर ईमान बिल्लाह जो है मोतबर होगा। तागूत कौन है, तगा सरकश, जो भी अल्लाह के हुक्म से सरताबी कर रहा है, चाहे तुम्हारा बाप हो वो तागूत है, चाहे तुम्हारी अपनी कौम हो, अल्लाह के अहकाम को नहीं मान रही, वो ताहूत है, तगा, जो अल्लाह की सरकशी कर रहा है, अल्लाह के अहकाम से सरताबी कर रहा है, वो कुफार है, शैतान है, शैतान की जुर्रियत मानवी है, सुलमी है, वो अमरीका है, वो कोई और है, जो भी है, जो भी अल्लाह के अहकाम के मुकाबले में सरकशी कर रहा है वो ताहूत है। तगा कहते हैं कि तुगयानी किसे कहते हैं, दरिया का पानी अपनी हदूद में बह रहा है, ठीक है, हदूद से निकल गया, ये तुगयानी है, दरिया को अपनी मौज की तुगयानियों से काम। तो तगादर हकीकत हर वो इदारा, हर वो शख्स, हर वो इंस्टीट्यूशन ताहूत है जो अल्लाह ताला के अहकाम का पाबंद नहीं है। मोमिन फकद अहकाम इलाही का है पाबंद, तकदीर के पाबंद, जमादात और
नबातात, और मोमिन फकत अहकाम इलाही का है पाबंद या पाबंदी है। तो ताहूत का कुफ्र अंगीकार, और ताहूत के तहत अगर आप रह रहे हैं, आज हम कहां जिंदगी गुजार रहे हैं? क्या इस्लामी निजाम कायम है पाकिस्तान में? ताहूत है ना अमरीका में है ना यहां, कोई फर्क ही नहीं। तो इसमें लाजिम हो जाता है उस बंदे मोमिन के लिए कि रिकनसाइल ना करे जहन इस निजाम को, इस निजाम के साथ वफादारी का दम ना भरे, इस निजाम के तहत फलने फूलने की कोशिश ना करे, बल्कि उसके साथ रहे अंडर प्रोटेस्ट कि इस निजाम को बदलना है, अपनी तमानाइयां कुव्वतें सलाहियतें इसके लिए वक्फ करें कि इस निजाम को बदलकर और हक का बोलबाला करना है। तब वो इस निजाम में से अगर कोई अपनी जरूरत के मुताबिक अपनी जिंदगी का तसलसल बरकरार रखने के लिए कुछ फायदा उठा रहा है तो वो जायज होगा, वरना अगर इस निजाम को जहनन तस्लीम कर लिया रिकंसिलिएशन और फिर इसके तहत आप प्रॉस्पर करने की फिक्र कर रहे हैं, परवान चढ़ने की, फलने फूलने और फैलने की कोशिश हो रही है, तो इसका तो मतलब यह कि आप इस निजाम ताहूत के वफादार हैं, लिहाजा फिर अल्लाह से बेवफाई है, फिर अल्लाह के मुकाबले में आप सरकश हो गए। فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا، جو تاغوت کا کفر کرے اور اللہ پر ایمان لائے وہ ہے کہ جس نے مضبوط کنڈے کو پکڑ لیا ہے، لَا انْفِصَامَ، یہ کنڈا اب نکلنے والا نہیں ہے، ٹوٹنے والا نہیں ہے۔ اگر سمندر میں کوئی جہاز تھا اور اس کے عرشے سے کوئی گر پڑا نیچے پانی کے اندر، لیکن کوئی کنڈا اس کے ہاتھ میں آ گیا تو آپ کو معلوم ہے وہ کنڈا نہیں چھوڑے گا، اس کو معلوم ہے میری زندگی جو ہے اس کنڈے کے ساتھ وابستگی ہی میں میری زندگی ہے۔ تو اس طرح کا مضبوط کنڈا اس کے ہاتھ میں آ گیا اس شخص کے جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے، لنفسام اللہ واللہ سمیع علیم۔ اور پھر مزید آیت دیکھیے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حمایتی ہے، دوست ہے اہل ایمان کا۔ یہ جو ہے یہ بھی تعلق دوستی کا دو طرفہ ہے۔ سورہ یونس میں آپ آیت پڑھیں گے، اللہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، جو اللہ کے اولیاء ہیں، اللہ کے بندے ہیں، اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، ان کے لیے کوئی خوف نہیں، کوئی حزن نہیں۔ تو اللہ کے اولیاء اہل ایمان ہیں، اللہ ولی اہل ایمان کا ہے، جیسے وہ ذکر تھا فاذکرونی اذکرکم، اسی طریقے سے آگے چل کر آئے گا، ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اسی طریقے سے یہ بھی ہے، تم اللہ کے دوست بن جاؤ اللہ تمہارا دوست بن جائے گا، اور اللہ دوست بن کر کیا کرتا ہے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ دوست ہے، حمایتی ہے، پشت پناہ ہے اہل ایمان کا، انہیں نکالتا رہتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف، ذہنی اندھیرے، نظریات کے اندھیرے، افکار کے اندھیرے، عقائد کے اندھیرے، اعمال کے اندھیرے، ان سب سے نکال کر وہ نور کی طرف مسلسل بہاتا رہے گا۔ والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت، اور جو لوگ کفر کی روش اختیار کرتے ہیں اب ان کے دوست اور ساتھی بن جاتے ہیں طاغوت، شیطان، اور شیطان کی جو کا جو لشکر ہے اب وہ ان کے ساتھی ہے، یا شیطان کے جو ایجنٹ انسانوں میں ہیں، ایک شیطان کے پیروکار ہیں جنات میں سے، اور ایک شیطان کے پیروکار اور اس کے ایجنٹ ہیں جو اس اصل شیطان کے بھی کان کاٹ دیں، وہ انسانوں میں شیطان ہے۔ اب یہ ان کے ساتھی ہوں گے، یخرجوہم من الظلمات الی النور، الذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات، ان کا کام یہ ہے کہ کچھ تھوڑی بہت روشنی اگر ہے بھی علم کی، عقیدے کی، ایمان کی، ان سے نکال کر ظلمات میں، کفر میں، شرک میں، نفاق میں، ان کے مختلف تاریخوں کے اندر لے جاتے رہتے ہیں۔ اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، یہ لوگ ہیں جہنمی اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ 35 رکوع میں تین واقعات کا تذکرہ ہے، جن میں سے دو کا تعلق حضرت ابراہیم کی شخصیت سے ہے اور ایک کا تعلق حضرت عزیر علیہ السلام کی شخصیت سے۔ الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربه، حضرت ابراہیم کی جب پیشی ہوئی ہے نمرود کے دربار میں اور انہوں نے پوری جرات کے ساتھ اور جسارت کے ساتھ کھل کر کہا ہے کہ میں اس اللہ کو مانتا ہوں، تمہیں نہیں مانتا رب، وہ بھی ربوبیت کا مدعی تھا کہ میں ہوں رب، جیسے فرعون کی بات ہے انا ربکم الاعلی، تو وہ بھی اسی طریقے سے اس کا مدعی تھا، اور حضرت ابراہیم نے کھڑے ہو کر جب انکار کیا ہے تو اس نے کہا کہ تمہارا رب کون سا ہے؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا ربی الذی یحیی و یمیت، جو زندہ بھی رکھتا ہے اور مارتا بھی ہے۔ قال انا احیی و امیت، اس نے کہا میں بھی مار سکتا ہوں، زندہ رکھ سکتا ہوں۔ دو قیدی منگوائے جو جیل میں تھے، جو لوگ کنڈیمڈ تھے، سزائے موت ہو چکی تھی،
ایک کو وہی دربار میں گردن مار دی, ایک کو آزاد کر دیا, دیکھو میرا اختیار ہے, میں نے اس کو زندہ رکھا, اسے مار دیا. پھر حضرت ابراہیم نے آخری بات کہی, قال ابراہیم فإن اللہ یاتی بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. حضرت ابراہیم نے فرمایا میں اس رب پر ایمان رکھتا ہوں جو مشرق سے طلوع کرتا ہے سورج کو, اگر تیرا کوئی اختیار ہے تو مغرب سے طلوع کر کے دکھا. فبہت الذی کفر, تو مبہوت ہو کر رہ گیا وہ کافر. ایک واقعہ یہ ہے. دوسرا واقعہ حضرت عزیر کا ہے. جب یہ حضرت ابراہیم, حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت کے بعد زوال آیا ہے بنی اسرائیل میں, تو ان کے اوپر ایک وہ باسخت ترین دور آیا جب عراق کے بادشاہ, بابل کے بادشاہ, پرانے زمانے میں عراق کو بابل کہتے تھے, بیبلون, نبوکدنضر, اس نے حملہ کیا 586 قبل مسیح میں. 600,000 یہودیوں کو قتل کیا, 600,000 کو وہ قیدی بنا کر لے گیا اور یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. ہیکل سلیمانی جو حضرت سلیمان نے تعمیر کیا تھا اسے مسمار کر دیا, ایک متنفس باقی نہیں چھوڑا. اندازہ کیجئے 12,00,000 کی آبادی کا شہر آج سے 2,500 سال قبل, 2600 برس قبل جو ہے وہ شہر کتنا آباد تھا, لیکن اس کے بعد خاک اڑ رہی ہے, مٹی ہے, کوئی متنفس نہیں. حضرت عزیر کا حضور ہوا, اس تباہی کا منظر دیکھ کر زبان سے الفاظ نکل گئے. اب اس کا تذکرہ ترجمہ میں کر دیتا ہوں. اوکل لذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا, یا اس مسئلے اس شخص کے معاملے کو یاد کرو کہ جس کا گزر ہوا ایک بستی پر سے, وہ بستی جو ہے وہ اپنی چھتوں پر اوندھی پڑی ہوئی تھی. جب کوئی مکان گرتا ہے تو چھت نیچے ہو جاتی ہے, دیواریں اس کے اوپر آتی ہیں. قال اللہ یحیی ھذہ اللہ بعد موتھا, انہوں نے یہ دل میں کہا کہ اس بستی کے اس طرح اجڑ جانے کے بعد اللہ کیسے اسے دوبارہ آباد کر سکتا ہے. ایک ذہن میں اشکال وسوسہ پیدا ہوا کہ اب یہ بستی دوبارہ نہیں بچ سکتی, یہ تو اس طرح تباہ و برباد ہو گئی, ایک متنفس نہیں, دو اینٹیں قائم نہیں ہے صحیح. فاماتہ اللہ مئۃ عام, تو ان پر اللہ نے 100 برس کے لیے موت وارد کر دی. ثم بعثہ, پھر 100 برس کے بعد اٹھایا. قال کم لبثت, پوچھا کتنے عرصے رہے ہو گے. قال لبثت یوماً و بعض یوم, ایک دن رہا ہوگا یا دن کا کوئی حصہ, ظاہر بات ہے کہ کیا پتا موت کی حالت میں کتنا وقت گزر گیا. قال بل لبثت مئۃ عام, نہیں, اللہ نے فرمایا تم 100 برس رہے ہو. فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى, اب ہماری قدرت کے مظاہر دیکھ لو, تمہارا وہ پینے کا سامان جو بھی مشروب تھا ساتھ, اور تمہارا کھانا جو تمہارے ساتھ تھا دیکھ لو, وہ صحیح سالم ہے, تازہ ہے, ان میں سے کوئی چیز بسی نہیں ہے. لیکن دوسری طرف منظور اللہ بارے کا, ذرا دیکھو اپنے اس گدھے کو جو تمہاری سواری کا گدھا تھا, وہ مر چکا, ہلاک ہو چکا, گوشت گل چکا, ہڈیوں کے پنجرا پڑا ہوا ہے زمین پر. فضل اللہ ہمارے کا ولی رجالے کا آئے تلّہ ناس, ہم چاہتے ہیں کہ تمہارے لیے اور تمہیں ایک نشانی بنا دے لوگوں کے لیے. فضل اللہ نظام کیف علوم سے زحا, ذرا دیکھو تمہاری نگاہوں کے سامنے کیسے ہم ہڈیوں کو اٹھاتے ہیں اس گڑھے کی, سما نقصو حالما, پھر کیسے تمہاری نگاہوں کے سامنے ان پر گوشت چڑھاتے ہیں. فلما تبین له, جب یہ سب کچھ ان پر واضح ہو گیا, قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر, تو انہوں نے کہا مجھے پورا یقین ہو گیا کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے. یہ معاملہ تاریخی اعتبار سے بھی جان لیجئے کہ یروشلم جو برباد ہوا ہے نبوکدنضر کے ہاتھوں, جسے بخت نصر کہہ دیتے ہیں اردو میں, وہ 586 قبل مسیح میں ہے, اور حضرت عزیر کی قیادت میں جب بنی اسرائیل کی واپسی شروع ہوئی ہے یروشلم کی, اور وہ کیوں ہوئی تھی, ذوالقرنین کہ خورس سائرس جو ایران کا بادشاہ تھا اس نے عراق پر حملہ کیا تھا, اور اس نے پھر نبوکدنضر کے جو بھی وہ وارثین تھے انہیں شکست دینے کے بعد, دشمن کا دشمن اپنا دوست بن جاتا ہے, تو یہود کو اجازت دے دی کہ تم جاؤ واپس یروشلم کو آباد کر لو. اب وہاں سے ان کی 150 برس بعد واپسی ہو رہی ہے, 450 قبل مسیح میں پھر واپسی ہوئی ہے. یہ جو 136 برس کا وقفہ ہے اس میں حضرت عزیر 100 برس اس میں سے سوئے رہے ہیں, اور 36 برس انہوں نے جا کر ان میں تبلیغ کی ہے, دعوت دی ہے, توبہ کی منادی کی ہے, اللہ تعالیٰ کے جناب میں توبہ کرو تاکہ اللہ کی رحمتیں تم پر تمہارے شامل حال ہوں, جس کا ظہور ہوا پھر کہ خورس یا سائرس اس کی شکل میں, اور پھر انہیں نجات ملی, پھر انہوں نے آ کر دوبارہ اپنا ہیکل تعمیر کیا. یہ دوسرا ہیکل وہ ہے جو پھر مسمار کیا ہے 70 عیسوی میں ٹائٹس رومی جنرل نے, 70 سے لے کر آج 1998 ہے, 1928 برس سے یہ ہیکل سلیمانی دوبارہ مسمار پڑا ہوا ہے.
सिर्फ उसकी एक दीवार है, वेलिंग वॉल बची खुचवी है वो, वहां यहूदी जाते हैं, मातम करते हैं, सर टकराना चाहते हैं, रोते हैं वो अपना। लेकिन अब जो हालात आ रहे हैं, महसूस होता है कि बहुत जल्द वो अब मस्जिद अक्सा को गिराकर और उसकी जगह पर अपना ओरिजिनल टेंपल ऑफ सोलोमन हैकल सुलेमानी को वो तामीर करेंगे। ये सूरत हाल जो है मशरिक वुस्ता के अंदर एक बहुत बड़े हंगामे की का आगाज, सरे आगाज बनेगी। तीसरा वाकया इसमें आया है हजरत इब्राहिम का भी इसी तरह। वरिस्ताला इब्राहिम और रब अरेनी कैफत तहयील मौता। इब्राहिम ने भी अपने परवरदिगार से दरख्वास्त की थी, परवरदिगार मुझे दिखा तो मुर्दा को जिंदा कैसे करेगा। काला अवलम तो अमिन, अल्लाह ने पूछा क्या तुम ईमान नहीं रखते। काला बला, ईमान तो है, वला किन यतमईन कल्बी, अलबत्ता यह चाहता वो पूरा इत्मीनान ऐसा हो जाए, मेरा दिल जो है ठुक जाए, उसमें कोई शक और शुबे की गुंजाइश न रहे। तो अल्लाह ताला ने उनको भी अपना मुशाहिदा कराया। काला फखुद अरबाता मिन अत्तैर, चार परिंदों को तुम ले लो, फसुहुन इलैक, अपने से उन्हें मिला लो, मानूस कर लो, सुब जलरा कुल्ल जबल मिनहुन जुजन, फिर उनका कीमा करो और चार पहाड़ों पर जाकर उनके वो बोटियां उनके हिस्से रखाओ, सुमद वहुन्ना, फिर जरा उनको पुकारो, या तीन का साया वो दौड़ते हुए तुम्हारे पास आ जाएंगे। वालम अल्लाह अजीजुल हकीम, और जान लो कि अल्लाह ताला जबरदस्त है, हिकमत वाला। इसके बाद रुकू आते हैं ये 36 और 37। ये कुरान मजीद में जरवा सनाम है इन्फाक फी सबीलिल्लाह पर। देखिए किताल फी सबीलिल्लाह, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, ये पैरेलल अंदाज में आ रहे थे। किताल करो अल्लाह के नाम में, इन्फाक करो अल्लाह के नाम में। फिर दो रुकू आ गए किताल की एक खास वाकया जो कि बनी इसराइल की तारीख में हुआ था, तालूत और जालूत की जंग, और उसके हवाले से मुसलमानों को पेश की जो है नक्शा दिखा दिया गया, यही मरहला अब तुम्हारे यहां आने वाला है। यहां अब ये दो रुकू है जो इन्फाक फी सबीलिल्लाह पर, जरवत सनाम है पूरे कुरान मजीद के अंदर सबसे ज्यादा जामे मुफस्सल। मसल उन नजीर युनफिकून अमवालहुम फी सबीलिल्लाह कमसल हब्बतिन बतत सबअ सनाबिल फी कुल्ली सुंबुलतिन मिय्यतु हब्बा वल्लाहु युदाइफु लिमन यशाउ वल्लाहु वासिउन अलीम। इन्फाक फी सबीलिल्लाह का अजर कितना कुछ मिलेगा अल्लाह के हाथ से, उसके लिए मिसाल दी है। मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने माल अल्लाह की राह में, ऐसे है जैसे कि एक दाना गंदम का, एक दाना या किसी और जिन्स का दाना, इसको अगर जमीन में तुम बो देते हो, हब्बतिन अम्बतत मिन सब आसनाबिला, तो जो पौधा निकला उसमें सात बालियां या सिट्टे हो गए। अगर वो कॉर्न है, मकई है, तो उसमें से उसके पौधे के अंदर सात सिट्टे लगे हुए। फी कुल्ले सुंबुलतिन मिय्यतु हब्बा, और हर सिट्टे के अंदर सौ सौ दाने मौजूद हैं। गोया एक दाने से 700 दाने अल्लाह ताला इस दुनिया में तुम्हारी निगाहों के सामने ला रहा है। इसी तरह परवरदिगार तुम्हारे जो कुछ अल्लाह की राह में तुम इन्फाक करोगे, 700 गुना अजर तो उसका देगा ही, लामुहाला। वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा, इससे भी आगे दुगना करेगा जिसको चाहेगा। उसके यहां ये हिसाब किताब इस मानी में नहीं है, तो तुम्हारे लिए एक तमसील बयान की गई है, वरना 700 गुना की भी उसके यहां कैद नहीं है, बगैर हिसाब देता है। वल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बगैर हिसाब। इसके बाद इन दो रुकुओं में, अब तफसील में जाने का वक्त नहीं है, अजर सवाब का तो यह मसला है कि जिसकी एक तफसील के सामने से मामला आ गया, फिर एक फर्क वाजे किया गया है। इन्फाक अल्लाह के यहां वही मकबूल है जो खालिसतन उसकी रजा के लिए किया गया, जिसमें कोई रियाकारी न हो, दिखावे की बात न हो, यह मशहूर न कराना हो कि बड़ा फिलंथ्रोफिस्ट है और बहुत ही ये तो जो है पैसे खर्च करने वाला है और बड़े इसने इमदादी इदारे कायम किए। नहीं, कोई भी ऐसी शय अगर नियत में आ गई तो वो जीरो है, जीरो से जरब खा के बड़ी से बड़ी रकम जीरो हो जाएगी, अल्लाह के यहां उसकी नफी हो जाएगी। तो असल मिसाल जो है, असल जो भी अल्लाह का वादा है वो है इन्फाक अल्लाह की राह में, मगर खुलूस के साथ, इब्तगा मरदातिल्लाह, अल्लाह की रजा के हुसूल के लिए, कि अल्लाह राजी हो जाए, इसके लिए खर्च किया जा रहा है अल्लाह के दीन के लिए, तो अल्लाह जो है वो 700 गुना उससे भी बढ़कर अजर सवाब देगा। लेकिन अगर लोगों के अंदर अपनी दौलतमंदी का मुजाहरा करना है या अपनी सखावत का जो है मुजाहरा करना है कि लोग कहें कि ये बड़ा सखी है, अगर ऐसी चीज नीयत में आ गई, अगर आपकी नीयत में नहीं है कोई तारीफ करना तो आपको कोई हर्ज नहीं, आपकी नीयत में ना हो, अगर आपकी नीयत के अंदर जो है ये दोगलापन है तब तो ये जीरो से दर्द दे देगा हर चीज को। लेकिन अगर आपकी नीयत में नहीं है तो अगर कोई आपकी किसी नेक काम की शोहरत भी हो जाती है तो ये अल्लाह ताला की तरफ से बशारत है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। बाद लोग इस पर भी परेशान हो जाते हैं जिनमें तकवा ज्यादा हो जाता है,
कि लोगों में अगर मेरी शोहरत हो रही है तो ये भी कहीं मेरे लिए अल्लाह ताला की तरफ से किसी पकड़ का सामान ना हो रहा हो। इस पर हदीस नबी में नहीं, ये बशारत है, ये तो दरहक तुम्हारी नीयत ये ना हो कोई नेक काम करते हुए। तो इसके लिए बड़ी जो है वो तमसील इसमें दी गई है। इसके बाद फरमाया गया कि इन्फाक जब अल्लाह की राह में करो तो अच्छा माल दो, न कि बुरा। जैसे मैं अर्ज कर चुका हूं कि चौथे पारे की पहली आयत है, लन तनालु बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून, जो तुम्हारा महबूब माल है अगर वो खर्च नहीं करोगे तो तुम नेकी के मकाम तक पहुंच ही नहीं सकते। ये नहीं कि दिल से उतर गया, अब अज़कार रफ्ता कुछ है वो दे दी अल्लाह के नाम पर, फटा हुआ कपड़ा है वो दे दिया किसी गरीब को, तो बड़ी हातमताई के कमर पर लात मार दी है, फटे हुए बोसीदा कपड़े दे दिए, बोसीदा जूते दे दिए, ये नहीं। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू अन्फिकू मिन तय्यिबातिन मा कसबतुम वमिम्मा अख़रजना लकुम मिनल्लाह, अहले ईमान खर्च करो अल्लाह की राह में पाकीजा उमदा चीजें जो तुमने कमाई हो और वो कि जो हमने तुम्हारे लिए जमीन में से उगा दिया है। जमीन में ज़राअत कर रहे हो तो जो पैदावार है उगाया तो हमने है, इसमें से जो अच्छा हिस्सा है वो अल्लाह की राह में दो। वला तयम्ममुल खबीस मिन हो, और उसमें से जो कोई जरा रदी किस्म के माल है उसका इरादा न करो अल्लाह की राह में देने का। तुम सकून और लस्तुम बे आखिजी है इल्ला तुम मजूफी, कि तुम वो अल्लाह की राह में अल्लाह के नाम पर दे दो, हालांकि अगर कभी तुम पर ऐसा मौका आ जाए कि तुम्हें भी किसी मदद की जरूरत हो तो कभी ऐसी चीज खुश दिली से कबूल नहीं करोगे। फरमाया वालमू अन अल्लाह गनी हमीद, जान लो अल्लाह गनी है हमीद है। ये तुम अल्लाह को दे रहे हो, उस फकीर को नहीं दे रहे, अल्लाह को दे रहे हो। तो अल्लाह को दे रहे हो तो अच्छे से अच्छा माल निकाल कर दो, बेहतर से बेहतर चीज दो, ना ये कि घटिया और रद्दी माल। अश शैतान कुमुल फक्र वया बुरकुम बिल फाशा, ये शैतान है जो तुम्हें मुफलिसी का खौफ देता है, ये सब दे दोगे क्या करोगे, खुद क्या करोगे, और तुम्हें बेहयाई का हुक्म देता है। वल्लाह यअदुकुम मग़फिरत मिन्हु व फ़ज़्ला, अल्लाह तुमसे वादा कर रहा है मग़फिरत का और अपने फजल का। वल्लाह वासिउ अलीम, और उसके बाद अहम आयत आई है, यूतिल हिकमत मन यशा व मन यूतल हिकमत फ़क़द यूतिया खैरन कसीरा। अल्लाह हिकमत और दानाई यानी हकायक तक रसाई उनको देता है जिनको अल्लाह चाहता है। इसादत बदौर बाजू नीस्त, ताला मकसद खुदाए मकसदा, अगर आप अच्छा माल अल्लाह की राह में खर्च करेंगे अल्लाह ताला आपको हिकमत से नवाजेगा। यूतिल हिकमत मन यशा व मन यूतल हिकमत फ़क़द यूतिया खैरन कसीरा, जिसे हिकमत अता कर दी गई उसे तो खैर कसीर अता कर दिया गया। और इस इंफाक के ज़िम्न में जो आखिरी मज़मून आया है वो यह कि इस इंफाक फी सबीलिल्लाह के सबसे बढ़कर मुस्तहिक कौन है। देखिए एक है सदका खैरात, सदका खैरात गुरबा मसाकीन बेवाएं यतीम उनके लिए है, एक है इन्फाक फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में इन्फाक, वो जैसा कि मैंने अर्ज किया था अल्लाह की राह में जंग होनी है तो उसके लिए साजो सामान चाहिए, जैसे हुजूर ने ऐलान किया गज़वा तबूक के मौके पर कि आप जो भी कुछ ला सकता हो पेश कर सकता हो पेश करे। वो आपने मशहूर वाकया सुने होंगे, हजरत अबू बकर अपने घर का पूरा सासा ले आए, एक कोई चीज सुई सुई तक नहीं छोड़ी घर में। लेकिन ये कि आम हालात में, ये तो हुए हंगामी हालात, आम हालात में इन्फाक फी सबीलिल्लाह का मुस्तहिक कौन है। लिल फुकरा लजीन उहसरू फी सबीलिल्लाह, वो हाजतमंद लोग जो अल्लाह की राह में गिर गए हैं, ला यस्ततीउन ज़र्बन फिल अर्द, वो जमीन में घूमने फिरने के अब उनके लिए इस्तेआत नहीं है। हर दावत हर तहरीक में जब तक कुछ हवा वक्त कारकुन न हो वो तहरीक आगे नहीं चलती। ये हवा वक्त लोग जो है इनकी जरूरत कहां से पूरी होगी। अब वो दीन के काम में लगे हुए हैं शबो रोज तो माश कैसे पैदा करेंगे। जाहिर बात है कि उन्होंने तो अपने आप को वक्त कर दिया है, या साबो सुफा जो बैठे हुए थे हुजूर के दरवाजे पर अल्लाह के दीन का इल्म हासिल करने के लिए, आखिर उनके लिए भी तो किसी चीज की जरूरत थी कि नहीं। वो लोग जो घिर गए हैं खिदमत दीन के अंदर, इस तरीके से वो मुनहमिक हो गए हैं, मसरूफ हो गए हैं, मशहूर हो गए हैं, हवतल लग गए हैं कि अब उनके लिए अपनी माश पैदा करने के लिए जमीन में चलत फिरत मुमकिन नहीं है। या सबहुमुल जाहिल अगनिया बिन ताफुफ, और ऐसे लोग जाहिर बात है कि खैरात मांगा नहीं करते, ये खैराती ये लोग जो है साइलीन में से नहीं है, लिहाजा आम देखने वाला ये समझता है कि इनको कोई जरूरत है ही नहीं। अगनिया बिन ताफुफ, जब वो सवाल नहीं करते मांगते नहीं तो उसकी वजह से आम लोग समझेंगे जो नावाकिफ है उनके हालात को जानते नहीं है कि ये तो गनी है। तारफ हम बे सीमा हम, तुम उन्हें पहचान लोगे उनके चेहरों से,
ज़ाहिर बात है कि अगर एहतियाज होती तो चेहरे पर उसका कोई असर होता, कोई सवाल करे न करे। ला यसअलून अन्नासा इल्हाफा, वो लोगों से मांगते नहीं हैं, सवाल नहीं करते लिपट कर, जैसे कि फकीर जो है लिपट कर ईदैन में और जुमे की नमाजों में वो आपसे कुछ ना कुछ जेब से निकलवा लेते हैं। ये उनकी मेहनत मजदूरी है, ये आपकी खैरात नहीं है, ये तो अपनी उनकी एक मेहनत है, निकलवा लेते हैं कोशिश करके। ये जाहिर बात है, ये लोग जो दीन के लिए अपने आप को हमतन लगा चुके हों, वो इस तरह का किरदार तो उनका नहीं होगा। वमा तुन्फिकू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम, और जो कुछ हम खैर में से खर्च करोगे अल्लाह के इल्म में होगा। ये है गोया के आम हालात में इन्फाक फी सबीलिल्लाह की सबसे बड़ी मद। जो लोग अपने आप को हमतन हमा वह दीन के काम में लगा दें, उनकी माशी जरूरियात की किफालत, और फिर जब कोई हंगामी मरहला आए, कोई जंग है उसके लिए जो जरूरत है, जब सामान की और असलाह की और रसद की, उसके लिए खर्च करना। ये रुकू खत्म होते हैं, बल्कि इससे पहले अगला रुकू शुरू हो गया है, लेकिन ये बहस खत्म हो रही है। अल्लज़ीन युन्फिकून अमवालहुम बिल्लैल वन्नहार सिर्रन वअलानियतन, वो लोग जो खर्च करते हैं अपने माल रात को भी दिन में भी, सिर्रन वअलानियतन खुफिया तौर पर भी ऐलानिया भी, फलहुम अजरहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उनका अजर उनके रब के पास महफूज है, उनके लिए न कोई खौफ है न वो किसी हुज़्न से दो चार होंगे। इसके बाद जो रुकू आया है, ये यहां तक तो 37 रुकू हो गए, ये 38वां रुकू है अहम तरीन मौजू पर, यह है सूद की हुरमत। यह मामला जो है इस कदर अहम है कि एक पूरा रुकू इस पर आया है। किसी और हराम शय के जिक्र पर कुरान मजीद में इतनी तशरीह, इतनी तफसील, इतनी बहस, इतनी ले दे, इतनी रद्दोकदा मौजूद नहीं। और यह भी यह है कि इन्फाक के फौरन बाद, असल में क्या है जो मैंने कहा था सरप्लस वैल्यू, आपकी जरूरत से ज़ाइद जो कुछ आपके पास है वो दर हकीकत आपका नहीं है, अल्लाह ने आपको आजमाने के लिए आपके माल में रख दिया था। या तो गुरबा और मसाकीन को देकर फारिग हो जाओ, या अल्लाह के दीन के लिए लगा दो, उसे रिटेन करना, उसे जमा करना। अल्लज़ी जमा मालहू वअद्दा या सब अन्ना मालहू अखलदा, उसके लिए तो फरमाया वैलुल लिकुल हुमज़ातिल लुमज़ा अल्लज़ी जमा मालम वअद्दा या सब अन्ना मालहू अखलदा, ये दे देना के अंदर आफियत है। लिहाजा इन्फाक, और आप इन्फाक नहीं करते, सूद पर रकम इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि मजीद कमाएं, ये उसकी जिद हो गई। ये गोया के दो मुतजाद रवैये हुए कि जो भी आपके पास अफ़ है, जो आपकी जरूरत से ज़ाइद है, एक तो ये है कि आप उसे दे दें इन्फाक फी सबीलिल्लाह या सदक़े के अंदर दे दें, दूसरा उसके बरक्स है कि सूद पर लगाएं। तो ये है बदतरीन शय और पहली है बेहतरीन शय। الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس, वो लोग के जो सूद खाते हैं वो नहीं खड़े होंगे या नहीं उठेंगे क़यामत के दिन मगर उस तरह जैसे कि कोई शख्स जिसे कि शैतान ने मस करके मखबूत बना दिया हो, पागल बना दिया हो। ذلك بانهم قالوا انما البيع مثل الربا, और ये इसलिए कि उन्होंने ये बात कह दी कि बै से खरीदो फरोख्त भी तो रिबा के मानिंदी है। मैंने 100 रुपए की एक चीज खरीदी, 110 में बेच दी, 10 बच गए। 100 रुपए किसी को दिए एक महीने के लिए, 110 ले लिए, ये भी बराबर है, इसमें क्या फर्क है? ये कैसे हो गया कि वो हराम और ये हलाल? वो अहल्लल्लाहु बैअ व हर्रम रिबा, जबकि अल्लाह ने बैअ को हलाल किया है और रिबा को हराम किया है। तुम कौन होते हो? हू आर यू? अल्लाह का इख्तियार है जो हुक्म देना चाहे। यहां यह भी हो सकता था अल्लाह हिकमत बयान करता कि इनमें फर्क क्या है बै में और रिबा में, लेकिन नहीं। अगर तुम अल्लाह को मानते हो, अल्लाह के रसूल को मानते हो, कुरान को मानते हो, तुम्हारे लिए यह बात काफी होनी चाहिए कि अल्लाह ने एक शय को हराम किया। उसके लिए दलील तलब करना जो है वो दर हकीकत अपने ईमान की कमजोरी का इजहार करना है। या कुरान पर ईमान नहीं, या मोहम्मद पर ईमान नहीं, किसी पर तो ईमान नहीं। अल्लाह बै व हराम रिबा, अल्लाह ने बै को हलाल किया है और रिबा को हराम किया है। फमन जाओ मौजत रब फलतहा फलहू मासरफ, तो जिस शख्स तक भी ये मौजत नसीहत पहुंच गई उसके रब की जानिब से, वो बाज आ गया, तो जो कुछ पहले गुजर चुका, जो खा पी चुका, वो उसे माफ हो जाएगा। वह अमरू अल्लाह, उसका मामला अल्लाह के हवाले रहेगा। वह मन आदा, और जो इस आयत के नजूल के बाद भी दोबारा इर्तिकाब करेगा इसी जुर्म का, फौलाय का साबुन नार फीहा खालिदून, ये जहन्नमी है और हमेशा हमेशा रहने वाले हैं। खुलूद फिल्लार कुफार के लिए है, या इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला उनको कुफार के अंदर खुले खुले काफिरों में शरीक कर रहा है। उलाय का साबुल्लार हुफिया खालिदून,
يمحق الله الربا ويربي الصدقات, یہاں پھر دیکھیے دونوں متضاد چیزوں کو جمع کر دیا. اللہ تعالیٰ ربا کو مٹاتا رہتا ہے, برباد کرتا رہتا ہے, اور صدقات کو پروان چڑھاتا ہے. ربا جس معاشرے میں آتا ہے دو برائیاں اسے پیدا ہوتی ہیں, ان ایمپلائمنٹ اور انفلیشن. اور جتنا جتنا روٹ ریٹ آف انٹرسٹ بڑھتا ہے اتنی امپلائمنٹ ان ایمپلائمنٹ بڑھتی ہے, اتنی انفلیشن بڑھتی ہے, ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے دونوں چیزیں. یہ محق ہے ربا کے ذریعے سے جو نظام جو ہے برباد ہوتا ہے انسانی معیشت کا, وہ در حقیقت ان دو اعتبارات سے ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ صدقات کو پروان چڑھاتا ہے, جس معاشرے میں یہ خیر اور صدقات کا مرحلہ ہوگا لوگوں میں خوشحالی بھی ہوگی, اس سے معیشت جو ہے اس کو ایک انسینٹیو ملے گا اور وہ معیشت صحت مند معیشت ہوگی, اس کے اندر جو ہے برکات پیدا ہوگی. واللہ لا یحب کل کفار نصیب, اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے ناشکرے اور گناہگار. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاۃ واتوا الزکات لهم اجرهم عند ربهم, یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے اور نماز قائم رکھی اور زکات ادا کرتے رہے ان کے لیے اجر ہے ان کا ان کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے اور نہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا, اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو, چھوڑ دو جو بھی سود میں سے بچ گیا ہے, جو بھی باقی ہے چھوڑ دو. ان کنتم مومنین, اگر تم مومن ہو. فإن لم تفعلوا, اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے, فاذنوا بحرب من اللہ ورسوله, تو سن لو الٹیمیٹم ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ, اگر تم توبہ کر لو باز آ جاؤ تو راس المال تمہارا جو اصل رقم ہے اس کا تمہارا حق ہے, وہ تمہیں واپس مل جائے گی. لا تظلمون ولا تظلمون, نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے. تمہارا اصل سرمایہ مارا جائے گا تو تم پر ظلم ہو جائے گا, تم سود لیتے ہو تو تم ظلم کر رہے ہو. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, اور اگر مقروض جو ہے وہ ذرا تنگی میں ہے تو پھر اسے مہلت دو کہ وہ آسانی کی حالت تک پہنچ جائے. وَإِن تَصَدَّقُوا, اور اگر جو لوگ تنگی میں ہے تمہارا مقروض, صدقہ ہی کر دو, معاف کر دو اس کو. وَإِن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ, یہ تمہارے لیے کہیں بہتر ہے. ان کو تم تعلمون, اگر تم حقیقی علم رکھتے ہو. اب یہ آخری آیت جو پڑھ رہا ہوں میں آج, یہ آخری آیت ہے نزول قرآن کے ذمن میں, آخری آیت جو نازل ہوئی ہے محمد رسول اللہ پر. وَاتَّقُوا يَوْمًا, اور ڈرتے رہو اس دن سے, تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, جس دن کے تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ثم توفى كل نفس ما كسبت, پھر ہر ذی نفس کو ہر جان کو پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا جو کمائی اس نے کی ہوگی. وهم لا يظلمون, اور کسی پر کوئی زیادتی اور ظلم نہیں ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآیات والذکر الحکیم.